बेहद अफसोस का मकाम है अभी जरा देर पहले अचानक यूट्यूब खोलने पर मौलाना सलमान साहब की दो क्लिप सामने आई जिसमें उनका असल मसला असल टकराव अगर सेलूम को ले करके है पता चला और उस सिलसिले में जो कुछ भी हो रहा हो उससे तो हम वाकिफ नहीं हैं तो मौल बिलाल को लेकर जो कुछ उन्होंने उन दोनों क्लिप्स में आ, कहा सुना है तो वो उनका अपना एक हक़ हाँ है जो हमेशा अपने नापसंदीदा लोगों के साथ किया करते हैं लेकिन हमें जो कहना है और जो बहुत तकलीफ के साथ कहना है और सुनने के बाद जो बेहद तकलीफ हुई है उसका इजहार करना है वो ये कि मौना मोहतरम पर हिताविया के नाम के पता नहीं क्यों दौरे पड़ा करते हैं रजी अल्लाह रजील को लेकर मौना पर दौरे पड़ा करते हैं अब से पहले उन्होंने तोबा की माजरत की कुछ न कहने यकीन दिहानी कराई इसके बाद फिर अभी जो दो क्लिपें सामने आई है कुछ घंटे पहले की है और एक एक दिन पहले की है इन दोनों में उन्होंने नासियत की आड़ में और अपने ही खानदान के अपने ही घर के लोगों को नाकदी करार देते हुए जो कुछ कहा है और उसके बाद फिर आगे बढ़ते हुए फिर वो घूम गए हतमाबिया रजील की तरफ तो ये बहुत ही तकलीफ देह अमल है माना आपका जो किसी भी तरह काबिले बर्दाश्त नहीं है आपकी मिसाल बिल्कुल उस तलब इम की तरह है कि जिसके ऊपर ऊंट पे मजमून निगारी का ऐसा बहुत सवार था कि उसको आप कोई भी मजमून दे लिखने के लिए लेकिन वो मजमून छोड़ करके ऊंट पे आ जाता था पता नहीं आपने भी ये कहानी पढ़ी नहीं पढ़ी न पढ़ी हो तो पढ़ लें देखिए तफसील की यहाँ पर गुंजाइश नहीं है क्योंकि मुख्तर ही रखना है कि उस्ताद ने आजिज होकर मुदीर से प्रिंसिपल से आकर के शिकायत की उस लड़के की भाई को कोई भी टॉपिक दो इससे किसी भी ट्रॉपिक पर मजमून निगारी को कहो ये चंद लाइनों के बाद में ऊंट पर आ जाता है और ऊंट पर पूरी मजमून निगरी कर देता है हद ये हुई कि उस लड़के ने अपने उस उस्ताद की और उस स्कूल की शिकायत करते हुए जब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को लिखा तो उसमें भी उस शिकायत में उस एप्लीकेशन में भी उसने यही अमल दोहराया और गोया खुद अपने ही खिलाफ दलील पेश कर दी उसके अंदर कि वो चंद बातों के बाद फिर वो ऊंट पर आ गया कि मेरे साथ बिल्कुल वैसे ही मामला किया जा रहा है जैसे ऊंट के साथ किया जाता है ऊंट तो सेहरा का जानवर है वगैरह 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 ये बड़ी मौना का मामला बिल्कुल उसी लड़के जैसा हो गया है कि बात कुछ हो कहीं की हो कैसी हो लेकिन उनको जो है सिर्फ हसमाविया रजील्लाहू को जो है वो टारगेट करना है हदफ हदफ बनाना है और आड़ लेना है नासबियत की और वगैरह वगैरह उन अहादीस की कि जिन अहादीस को यकतरफा अगर मान लिया जाए तो इसके बाद सवालिया निशान हम साफ बोल रहे बिल्कुल दो टोक कि सवालिया निशान फिर सैदलविनदासन पर उठता है सवालिया निशान उस खुदा पर उठता है जो बैठा वहां तमाशा देखता रहा और उसने दखल नहीं दिया अगर ये मान लिया जाए मौना आपकी बातें अगर इसी तरह तस्लीम कर ली जाए दो कहने में कोई हरज नहीं है ठीक है आपके कहने से या किसी के कहने से किसी का ईमान नहीं रुखत होता है अब बगावत, बगावत से भी ईमान नहीं रखसत होता है बागी आप भी तो हैं बागी आप भी तो हैं तो अब आपको काफिर कहा जाये है आपको जहन्नमी कहा जाए आपको आपसे आप जन्नत छीन ली जाए तो बगावत की तो नस्बत तो इजाफी होती है एक आदमी एक चीज को बरहक समझ रहा होता है दूसरे नहीं समझ रहे होते है वो उससे इख्तलाफ करता है तो वो बागी कहलाता है तो दीन ने तो नहीं कहा उनको जहन्नमी हुं? या फिर जैसे दूसरे लोग बहुत से लोगों का ईमान रुख्सत हुआ आप जैसे इन्ही सब हरकतों की वजह से कि वो दीन जो आया अभी और नदी अभी रुख्सत हुआ है और उसके बाद ही ये सारे तमाशे हुए तो अगर हम इसको सिर्फ उस इब्लीस से जो है मनसूब न करें कि जो इब्लीस दारदवा में आया जो इब्लीस जंग बदर में आया तो वो इबलीस बैठ गया आराम से वह आप सल्ला वसल्म की रुखती के बाद आपके मिसाल के बाद वो हरकत में नहीं आया है वो आज तक हरकत में नहीं है वह आपके साथ नहीं है हमारे साथ नहीं है तो बात यहां से शुरू होती है कि अगर श, श, शैतान को असल फाल न माने और शैतान की शैतनत के सर ये सब नमझे तो फिर तो बात यहां से शुरू होती है कि वो शख्सियत जो वही लिखती रही कह दी झूठ है ये वो श, वो शख्सियत जो नबी को वजू कराती रही कह दी झूठ है ये हाँ वो शख्सियत जिसको नबी तलसीन करते रहे कि तुमको अगर तुमको हुकूमत मिलेगी तो तुम ऐसे ऐसे करना कह, कह दी झूठ है तो मतलब नबी नौज नबी नौजबिल्ला जो है वो एक ड्रामा कर रहे थे तमाशा कर रहे थे उनके साथ एक ऐसी गलत शख्सियत जो है उन, उन, उनके साथ थी और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जीते जी उनको अपने से दूर नहीं किया उनको धुतकारा नहीं उनको भगाया नहीं है सहाबा को जो है वो उनके बारे में बताया नहीं और हजत फुजैफा हजरत फुजैफा क्या हजरत फजैफा रजी अल्लाह के वहां पर भी वही सवाल उठता है कि छुपाया क्यों अगर वो इतने ही बुरे थे जिस तरह आप पेश कर रहे हैं अगर वो इसी दर इसी लायक थे तो उनको तो और आशकारा करना चाहिए था ना कि जिससे उम्मत इतने बड़े फितने से बच जाती अगर वो सब वहां छुपा लिया गया तो आप कौन होते हैं उसको उसकी पर्दा करने वाले आप होते कौन है आप कौन होते हैं कि बात कुछ भी हो आप सीधे लुढ़क करके हर मालिये में पहुंच जाते हैं हाँ आपकी ढलान सिर्फ उसी तरफ है तो हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि आप एक फाइनल वर्डिक्ट जो है उम्मत को दे दीजिए अब आपने इमाम जहाबी का कौल नकल किया ठीक है अब यह अल्लाह फरमा रहा है रजी अल्लाह रजियाल्लाहू व रजु अनहू या अल्लाह फरमा रहा है वहां नबी फरमा रहे उन्हीं मुआविया के बारे में ठीक है तो किसकी माने भाई आपकी माने इबन जहाबी इमाम जहाबी की माने है कि खुद नबी की माने या अल्लाह की माने किसकी माने तो अल्लाह पर भी तो सवाल उठता है ना कि जब आपको आपको इतनी शिकायत है उनसे और वो अभी आपने दरपरदा कह दिया इस हदीस में कि वो जहन्नमी थे हम कह रहे हैं कि आपने दरपरदा कहा है कि हस अमार तो जो है उनको जो है वो नबी की आड़ में तो नबी की आड़ ही लेते हुए चलिए कि वो उनको जो है वो जन्नत की तरफ बुलाएंगे यानी कि वो जहन्नम की तरफ जा रहे थे जहन्नम की तरफ जा रहे तो आप खुल के कह दीजिए ना आप डरते क्यों हैं अपने अकीदे का अपनी सोच का अपने फिक्र का अपनी फिक्र का इजहार करिए आप तो हम सबको एक फाइनल पूरी उम्मत को एक फाइनल वर्डिक्ट आप दे दीजिए कि भाई मुआविया रजी अल्लाह तु के बारे में और आपके लफ्जों में मुआविया के बारों में, बारे में पूरी उम्मत अगर ये मानती है तो वो नासबी नहीं है अगर वो ये नहीं मानती है तो वो नासवी है।, है आपके अंदर हिम्मत बोलिए ये आप दाए बाए इधर उधर इस सबसे आपका क्या जो है वो मकसद है आप सीधे सीधे अपने अपनी फिक्र का अपनी सोच का अपने अतीदे का इजहार क्यों नहीं करते हैं अहले सुन्नत के नाम क्यों मानते हैं अहले सुन्नत तो हसत माविया रजी ने गले से लगा करके चल रहे हैं अहले सुन्नत तो ये कर रहे हैं आपके अहले सुन्नत कौन है जो तबर्रा पढ़ रहे हो आपकी तरह हतमाविया पर ठीक है आपका तबर्रा आलिमाना है आपका तबर्रा आलिमाना है आपके हिम्मत आपके हिम्मत तो, तो कही है अमीर शाम लड़ी जैसे लखनऊ में कहा जाता था और नाम लेकर के कही हज माविया का नाम लीजिए आप यजीद पे क्यों आ गए आप तो सारी शिकायत तो हद माविया से है ना तो सीधे टारगेट करिए उनको तो फिर देखे हम आप कितने बड़े कि, कि, कितने बड़े बतल हैं कितने बड़े आप शहसवार हैं आप दूसरों को डरा रहे हैं हाय हम का हवाला दे रहे हैं खुद आपको डर नहीं लगता है आपको डर नहीं लगता है ठीक है अब हम भी आपके शागिर्द हैं आप हमें भी वो इसी तरह कह सकते जैसे आपने बिलाल को कहा है लेकिन हर आदमी को पलटकर कर की तरफ हा देखना चाहिए कटोली में भी क्या कटोली में भी क्या क्या होता रहा है कैसे कैसे होता रहा है हम भी शाहिद है वहां के हम भी शाहिद है और दुनिया शाहिद है वहां की तो मेरा गुस्सा मुख्तसर यह है कि ये बात बहुत दूर तक जाती है जो आप कहते हैं हम खुद अपनी सोच आपके सामने रख रहे हैं कि फिर बा, बात खुदा तक जाती है बात उस नदी तक जाती है कि जिसकी खिदमत में हजमाविया रहे बात उस दीन तक जाती है कैसा बोदा दीन अगर साफ लफ्जों में कहा जाए कैसा बोधा दीन कैसा बेकार दीन कि जो नबी के जाते ही जो है जिसके ज, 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 जिसके हामिलीन और जिसके मुतबईन नक्सपरस्ती में है और, और और, खुद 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 परस्ती में लग गए और दीन के दीन को उन्होंने ताकार कर दिया है हिम्मत आपके हम कह रहे हैं यही तो लोग कहते हैं यही कहकर के बहुत सो ने अपने ईमान से हाथ धो लिया कि खल्ली वल्ली यार है जिसने पैदा किया उसी से निपट लेंगे उसी ने पैदा किया वो चाहे जन्नत में डाले चाहे जहन्नम में डाले लेकिन इस खुराफात से तो नजात है दीन को क्यों खुराफात बनाना चाह रहे हैं माना क्यों खुराफात बनाना चाह रहे है क्यों खुराफात बनाना चाह रहे हैं क्यों लोगों के ईमान के दरपा हैं इस आखिरी दौर में और कुछ तो बचा नहीं है हा? आप क़ुरान को किनारे करके तरफ़ा हदीसों को बुनियाद बना करके बात करते हैं है ये ये अमानत में ख्यालत नहीं है आप खुद मुनक्रीन हदीस नहीं है आप खुद मुनकर कुरान नहीं है कुरान ने नहीं कहा रजी अल्लाम व रजू अनु इसका क्या जवाब है इस्तना है अल्लाह भूल गए थे को सहू हो गया हम कह रहे हैं अल्लाह को सहू हो गया नवजबिल्ला वजिया का नाम भूल गए उस वक़्त रबी अल्लाह अनु अनहू की वही नाजिल करते वक्त या हजरत जबरील से सहू हुआ किससे सहू हुआ क्यूँ इस्तना नहीं हुआ कि अल्लाह मुआवियत रबी अल्लाह जमीवती हा अलावियत वह अतबर आहू नहीं किया अगर नहीं किया तो फिर तो फिर उसके बाद वो नबी जो अभी हमने अर्ज किया कि हजमाविया उनकी सोहबत में है और आप सल्लम को सब पता भी है दाएं बाएं दाए बाएं से बाए जो हदीसे आप सुना रहे हैं वो सब आपने फरमाई भी हैं तो भाई फिर ये तो एक अजीब किस्म का ड्रामा होगा हम अपने लफ्जों में कह रहे हैं दो टोक तो जवाब दे आप ये अजीब किस्म का ड्रामा होगा कि वही इंसान वही नबी उस इंसान से खिदमत ले रहा है है उसको काम करने दे रहा है सब कुछ करने दे रहा है और दाएं बाएं से जो है बातें उसके बारे में फरमा रहा है और सीधे उसको क्यों नहीं कह रहा अपने दरबार से खुद नहीं खुद क्यों नहीं धुटकार रहा उसको क्यों नहीं उसको मुनाफिक की फेहरिस्त में शामिल कर रहा है आप क्या कहना चाहते हैं भाई कहना क्या चाहते नास भी, नास भी, नास भी। भाई तो सीधे एक फाइनल एक लाइन बता दीजिए हर माविया के बारे में अगर नासबी नहीं रहना है तो ये अकीदा रखना है हा अल्लाह करे ये मेरी किली बात तक पहुंचे हम भी आपके शागि हैं और बहुत करीबी शागिद रहे हैं हाँ बहुत सही चहीते शागिद है रहे हैं लेकिन यह कभी तो नहीं थी कि आप इस दर्जे तक उतरेंगे हमने आपको तहरीर भी लिखी थी है दस्त बदस्त आप तक पहुंचाई के माना जब बात खत्म हो गई जब बात खत्म हो गई चाहे जैसे हुई हो है कि जब जब फरमा दिया है अपने वक्त के उस बंदे ने जिसके बारे में नबी ने फरमाया था कि मेरा ये बेटा मुसलमानों की दो जमात में सुलह कराएगा आप बागी बागी की रट लगाते हो ठीक है तो बागी होता है एक इंसान लेकिन मुसलमान रहता ये है ये नबी फरमा रहे हैं ये नबी फरमा रहे हैं कि मुसलमानों के दो गिरोह में जमात में वो सुलह कराएगा जब उसने ये कह दिया के, के उनका हक था तो उनको दिया नहीं हक था तो अपनी तरफ से दिया ताकि मामला जो है वो बराबर सराबर हो जाए ये फितना खत्म हो इसके बाद हमको आपको क्या हक पहुंचता है गड़े मुर्दे उखाड़ने का हक क्या पहुंचता है कौन सी इबादत है कि इस पर अजन सवाब मिलेगा कौन सी इबादत है ये कहां यह सवाल पूछा जाएगा कबर के तीन सवालों में ये सवाल है है मैदान हशर में ये सवाल है कहां है ये सवाल या फिर आप खुल करके सामने आ जाइए आप खुलकर के सा... आगे दाएं बाएं से क्यों है दली रजील्ला नहीं फरमाया खुद जिनका आप हवाला देते हैं है उन्होंने भी खुद फरमाया कि जब दोनों तरफ के ए, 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 क्या कहेंगे मुतवसिन कहिए बचते हुए आपकी रियायत करते हुए हम शोहदा नहीं कह रहे आपकी रियायत में ठीक है दोनों तरफ के फौत होने वालों के बारे में जब पूछा गया तो उन्होंने क्या फरमाया दोनों जन्नती हैं ठीक है तो ये तो खुद आपके अब्बाजान हैं खुद आपके आपके पूर्वज हैं आपके आपके बाबा हैं वो भी झूठे हैं आप अकेले सच्चे हैं बस तो क्या हो गया है मौना आपको क्या हो गया है हाँ ये हो क्या गया है आपको इसलिए खुदा के लिए अपने ऊपर तरस खाइए इस उम्मत पर तरस खाइए अगर वाकयता आप सराते मुस्तकीम पर हैं तब अगर आप का मसलक बदल चुका आपकी सोच बदल चुकी आप फिक्री तौर पर वही हो चुके जो हम अपनी जबान से कहना नहीं चाह रहे तो फिर आप अपने ऊपर उम्मत पर हम सब पर इस दीन पर रसूल खुदा पर अल्लाह पर असहाब पर और इस उम्मत पर जो इसकी जाकनी की हालत है उस पर अपने फॉलोअर्स पर तरस खाइए क्योंकि आपके फॉलोअर भी अब आप ही की तरह हर माविया को याद करने लगे हैं हजरत के बिना आगे रजी अल्लाह तहुम के बिना माविया कहना उनके लिए भी आसान है अभी उनके बाप के साथ गुस्ताखी की जाए उनके वालिद मोहतरम के साथ गुस्ताखी की जाए तो अभी देखें कैसे माथे बल पड़ते हैं तो हसमाविया के ऐसे लोगों के बाप के, के बराबर भी नहीं है और अभी हम खुद आपके वालद मोहतरम के साथ गुस्ताखी करें तो अभी आप मुस्कुराते ऐसी सुनते रहेंगे जिस तरह मुस्कुराते हुए आप हसमााविया का तस्करा करते हैं है न इजाजत दें तो जरा कुछ मादर पिदर सुनाई जाए उनको आपके वालद मरहूम को उसके बाद देखें फिर आप ऐसे ही खड़े मुस्कुराते रहते हैं अगर नहीं मुस्कुराते हैं तो इसका सबूत होगा कि हतमाविया आपके पैरों की जूती हैं लेकिन आपके वालिद वालिद हैं आपके वालिद वालिद हैं तो खुदा के लिए हाँ कि आपकी समझ कहां चली गई है सोच कहाँ चली गई है समझ में नहीं आता है तो वना तरस खाइए खुद अपने आप पर जिन अंबिया का जिन फरिश्तों का और जिन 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 चीजों का आप हवाला दे रहे हैं ना मोली बिलाल के लिए वही सब आपकी तरफ भी किए हुए हैं वही सब हमारी तरफ भी रुख किए हुए हैं तो कोई एक पाबंद नहीं है दूसरा भी पाबंद है तो कम से कम उन्हीं लोगों पर तरस खाइए जो आपकी इतवा में आपकी नकल में आप ही की तरह हैवीर रजील्ला को याद करने लगे हैं समझ रहे हैं आप और ये इतना बड़ा इल्जाम है इतना बड़ा इल्जाम है कि आप कैसे सहेंगे ये नास्बियत का पूरी उम्मत को जो है वो ना, नास्दी बनाने का और जो आपकी खिलाफ वर्जी करे उसको नासुदी कहने का जो आपका हम ख्याल न हो उसे नाफदी भी का तो ये तो आप ही जवाब दे आपके पास कहाँ से हौसला आएगा कहाँ से हिम्मत आएगी ये तो आप जाने अब बस आप ही जाने और या ये तो कहेंगे नहीं हम अल्लाह जाने या शैतान जाने समझ रहे आप चूंकि शैतान के चुंगल से तो बस वही निकलता है कि जो बेनस हो जाता है जिसके अंदर कुर्बानी देने का मिजाज होता है झुटज देने का मिजाज होता है कि कुछ छिन रहा हो तो अल्लाह वास्ते वो बर्दाश्त कर लेता है समझ रहे हैं आप उन चीजों के पीछे फानी चीजों के पीछे लगता नहीं है जो आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसों छिन जाएंगी और खुद इंसान खुद छिन जाएगा अपने आप से और अल्लाह के हजूर खड़ा होगा और उस वक्त वो जवाब दे होगा तो बस इतने ही इस आपकी दोनों के लिए सुनने के बाद में बेहद गुस्सा आया समझ रहे हैं आप बेहद गुस्सा आया तमाम तर एहतराम के साथ और तमाम तर अदब के साथ और तमाम आपकी आपके पास हो लिहाज के साथ लेकिन गुस्सा बहुत आया आप बिलाल को जो कुछ कहना था आप कहते हाँ वहां जो कुछ हो रहा जिया उन्हें कहते लेकिन आपने वहीं ऊंट के मारे उस लड़के की तरह हर मावे की तरफ रजी अल्लाह तु अपनी गुफ्त रुख मोड़ दिया अपनी दोनों कि लिप में और कहा वो और कहा नासबी कहाँ वो कहा नासबी अगर तस्वीर के दोनों रुख उन्ही किताबों में नहीं होते है जिन किताबों से आप छाट करके एक तस्वीर रख रहे हैं हाँ वही विदाया अनहाया है जहाँ जिसने एक सफ़े पर कुछ लिखा है दूसरे सफ़े पर कुछ लिखा है वही कुतुब हजीज़ है जहाँ एक एक तरफ कुछ है दूसरी तरफ कुछ है तो खुदा के लिए खुदा के लिए माना खुदा के लिए अपने आप पर रहम फरमाइए हम सब पर रहम खाइये और सबसे बढ़कर अपने नाना जान के उस दीन पर रहम फरमाइए अगर आप हॉनेस्ट हैं वाकता सच्चे हैं समझ रहे हैं आप और सुन्नत अहिलसन्नत वालजमत हाँ हकीकी अहल सुन्नत वाल जमात जो हतमी रजुल्लु तला गले से लगाए हुए हैं उनसे आप बाहर नहीं गए हैं तो कम से कम अपने नाना के उस दीन पर रहम फरमाइए और खाइए कि जिसके बारे में अगर दूसरी तरह सोचा गया तो, तो इंसान का दीन और ईमान सलामत नहीं रहेगा और उसके छिनने के सिर्फ और सिर्फ आप सबब होंगे आप जवाब दे होंगे और वो तमाम लोग जो इससे पहले भी आपकी इन्हीं क्लिक को लेकर के खबर न शुरू हुई थी कि एक बंदे ने जो है वो ईमान से हाथ धो लिया कि यार मारो ऐसे दीन को तो कल आप जवाब दे पाएंगे कि जिस चीज का आपसे कोई मतलब नहीं है दिल का उम्मत उनकद खलत लहाबा कसबत बलक उम्मा कसब तुम बला तुसलून आमा कानू जा आप तो खुद इस, इस आयत के मुनकिर हैं आप कह दीजिए नहीं मुमकिन है या कौन से माने पहनाएंगे इस आयत को कि जो सीधे सीधे कहा जा रहा है कि तिल का उमत उनका लहा माँ का सबक आगे जुमला नहीं होता तो फिर तावील की गुंजाइश थी है, वला तो अलून आम माँ का नू या जो जो कुछ वो किया करते थे जो कुछ वो कर गए तुमसे तो नहीं पूछा जाएगा तो जब आपसे पूछा नहीं जाएगा तो आप हम सबको क्यों वो सिखा रहे क्यों सिखा रहे भाई हम सब ईमान छीनने के लिए हम सब को बदीन और बेदीन बनाने के लिए हाँ या हम सब या हम सबको उस फिरके में शामिल करने के लिए कि जिसके बारे में अभी तक आपकी हिम्मत नहीं है डिस्क्लोज करने की हाँ कि जिसे आप अभी या मौके का इंतजार कर रहे हैं नवजब्लिमाले इसलिए खुदा के लिए रहम खाइए अपने ऊपर हम सब पर आप और बख्श दीजिए उस इंसान को है कि जो आप चाहे कुछ कहे लेकिन वह सहाबिया रसूल थे आप चाहे कुछ कहें लेकिन वह रजील्लाजुनों का हिस्सा है आप चाहे कुछ कहें लेकिन वो हैली रज्लू की इनायत के मुस्तक हैं समझ रहे हैं आप, आपके कहने से वह इनायतें छीनेंगे नहीं आपके कहने से वरना जो कुछ आप इल्जाम लगाते हैं आप जो कुछ कहते हैं इसकी जद में आपके खुद बाबा जान भी आते हैं हजली रजील्ला उन्होंने खरूज क्यों नहीं किया अगर हक माविया ऐसे ही है ना खलफ थे ना हक थे गलत थे है जहनमी थे आपके लफ्जों में तो फिर हजरतली रजिलान ने उनके खिलाफ रूज क्यों नहीं किया क्यों नहीं किया आखिर तक हजतली रजिल्लान से इसका तस्वर किया जा सकता है इसकी उम्मीद की जा सकती है कि वो तरह दे देंगे वो छो आप तो तरह देने पर आमादा नहीं है पंद्रह सौ साल चौदह सौ साल के बाद साढ़े चौदह सौ साल के बाद आप तो तरह देने पर आमादा नहीं हाँ वो तरह दे देते और उन्होंने तरह दी नहीं उनके बड़े बेटे ने तरह दी नहीं सजरा हसन रजील्ला उन्होंने तरह दी नहीं तो वो सब गलत अगर आपको तरह सही माने तो वो सब गलत होते हैं आप सोच ही नहीं पा रहे हैं अपने अपनी शिक्री मकलूबियत में और हमने जो मिसाल दी कि भाई ऊँट के मारे उस लड़के की तरह के आप भी लुढ़क जाते हैं हसम हावी रजी अल्लाह तुम पर आलिमाना तबर्राबाजी की तरफ आलिमाना तबर्रा बाजी की तरफ आप लंक जाते हैं इस मकलूबियत में आपको कुछ सुझाई भी देता है कि आपकी इन बातों की जद कहां कहां पड़ रही है और कैसे कैसे पड़ रही है और लोगों पर असर कैसे कैसे होता होगा और होता है हो रहा है वो इस दीन के बारे में क्या तस्वुर कर रहे हैं करते हैं और करेंगे है, नमजिल्लाउमलिया वीलमोदालिक्फ मर्रा हाद अल्फ मर्रा हम कह रहे हैं लेकिन आपकी तस्वीर कुछ इसी तरह की बनती चली जा रही है अलमानल हफीज अलैक्म वरह वक